बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल जावा टीवी 786 हेल्थ विद ब्यूटी। तो दोस्तों, कैसे हैं आप? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। मौसम जब भी करवट लेता है, नज़ला ज़ुकाम और खांसी की तकलीफ घेर लेती है। सीने में बलगम भी अटका रहता है और दिमाग से रेशा भी गिरता है। और कभी कभी बलगम शदीद खांसी में भी नहीं निकलता और फेफड़ों को जकड़े रखता है। हर वक्त लोग अपना गला खंगराते नजर आते हैं। तो कहा जाता है कि 200 किस्म के वायरस इसकी वजह बनते हैं, लेकिन मज़े की बात यह है कि इसके इलाज के लिए 200 से ज़्यादा घरेलू टोटके मौजूद हैं, जो आपको डॉक्टर की लंबी चौड़ी फीसों और महंगी दवाओं से बचाते हैं। और उन्हीं टोटकों में से एक आसान टोटका मैं आपको बताऊंगी, जो आपके इस मर्ज़ को मुकम्मल तौर पे ख़त्म करेगा। तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आप पहले से ही मेरे सब्सक्राइबर हैं तो दिल से आपकी शुक्रगुजार हूँ। तो सबसे पहले आपने लेनी है फिनल सीड्स यानी सौंफ। तकरीबन हर घर की ये किचन में मौजूद होती है। सौंफ ज़माना कदीम से बहुत ही सारी बीमारियों के लिए इस्तेमाल होती आ रही है, और खांसी नज़ला ज़ुकाम को भी ये ख़त्म करने में अहम किरदार अदा करती है। आपने सौंफ को घर में ही पीस के पाउडर बना लेना है। आधा चम्मच आप पीसी हुई सौंफ को लेंगे। आप जो चीज़ लेनी है वो है लिकोरिक पाउडर यानी मुलट्ठी पाउडर। पंसारी की दुकान से आपको बआसानी मिल जाएगा। ये आपके बलगम को खारिज करता है, नज़ला ज़ुकाम ठीक करता है और खांसी के लिए इंतहाई मुयसर चीज़ है। अच्छा, ये दोनों चीज़ें आप ज़्यादा मिकदार में भी मिक्स करके रख सकते हैं। बस जितनी मिकदार में आप पीसी हुई सौंफ लें, उतनी ही मिकदार में मुलट्ठी पाउडर भी लें। इसका भी आपने आधा चम्मच ही डालना है। अब इसमें आपने शहद शामिल करना है। किसी भी अच्छी ब्रांड का शहद ले सकते हैं। शहद का आपने 1 चम्मच डालना है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें, और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कर दें। और ये आपकी रेमेडी तैयार है। इसे आपने दिन में 2 बार खाना है। रात खाने के आधे घंटे बाद भी इसे आप खाएंगे, और नाश्ते के आधे घंटे बाद भी इंशाल्लाह आप एक ही खुराक से वाज़ेह फ़र्क देखेंगे। आपकी खांसी कम हो जाएगी, नज़ला ज़ुकाम रुक जाएगा और गले में बलगम भी नहीं आएगा। बहुत ही आसान और करामत रेमेडी है। इसे आप उस वक्त तक यूज़ करें जब तक आप मुकम्मल तौर पर आपका ये मर्ज़ जड़ से ख़त्म नहीं हो जाए, और इससे बहुत ही जल्द आपका ये मर्ज़ जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर अच्छी लगे तो लाइक तो बनता ही है, कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अब इजाज़त दे, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाह।